Welcome dear students, welcome to our introduction to bioinformatics class. This is our lecture number 2. Okay, let's have a recap. We have discussed about introduction to bioinformatics. We talked about the overview of the course outline, and then we talked about different various definitions of bioinformatics. And mainly we have understood the definition of bioinformatics according to the NCBI community. After that, we have talked about different challenges which has to face by bioinformatics field. As we know that there is a massive amount of biological information is produced on the daily basis. So we have to analyze and organize that information in some good manner. Okay. Today's content is we will discuss about different applications, and then some medical indications and diagnosis of disease, that how we can diagnose such diseases at very early ages so that we can survive from the death cases. And in this way we will also talk about how we can design the drug in the term or field of pharmacogenomics, and then how we can, and there are some ways we can discover some new trends, features through using such biological information in the bioinformatics discipline. In this way we will also talk about different and various fields of bioinformatics. Okay, let's talk about first we will talk about applications. This picture will depict various applications of bioinformatics. So some of them we will cover in our future topics. So let's start from here. Phylogenetic analysis. Phylogenetic analysis basically हम descendants और ancestors के दरमियान का relationship find out करते हैं, और इसके अलावा क्या जो various features जो ancestors से descendants में क्या inherit हो रहे हैं, और उनमें क्या different variations आ रही है. So this has all comes on phylogenetic analysis, and it will be a complete topic we will cover in future lectures. So next is gene identification and functional annotation, and then following repetitive regulatory sequences, then characterizations of SNPs, haplotype analysis, and then we will talk about filing protein interactions. Protein-protein interaction is basically the this is a part of functional domain. Then the protein and different proteins ke sath interact karte hain, and then we come to know ki unka kya function functional role ho sakta hai. Phir uske baad computational proteomics. So proteomics is basically the field of study of proteins, structures and functions. I'm sorry. And then structure analysis hai, and uske baad protein structure modeling and prediction. Protein structures, protein in that case wo proteins hai jo hum novel proteins hai jo bilkul hamare liye new hoti hai. How we can say that new? Because hum khud se design karte hai aise proteins, and then we find out their structure, and we do some go through some homology structure already provided on databases, and then we do some modeling and do some prediction according to any disease or any different cases. So the last one is identification of protein and active binding sites. Protein basically I have discussed with you that there are some active sites or binding sites that have different molecules of agar protein ke saath interact karte hain, and they play some important function or role. So this is all about the applications of bioinformatics. So what are its medical implications? First of all, we will talk about pharmacogenomics.
if you know about pharmaceutical things, or you know about pharma, the word pharma derives from pharmacy, so you know that pharmacy में pharmaceutical companies क्या कर रही होती हैं, वो drug design कर रही होती हैं, medications design कर रही होती हैं for some medication. इसी तरह से genomics, pharmacogenomics basically pharmacology की एक field कह लें या एक discipline कह लें, it is also a complete discipline. So that's how we work. Basically, हम इसमें ये करते हैं कि हम इसमें जीन एनालिसिस करते हैं किसी पर्टिकुलर पेशेंट का, एंड देन हम उसके लिए जो कह सकते हैं हम ट्रीटमेंट प्लान करते हैं, या हम उसके लिए एक ऐसी सुटेबल ड्रग डिज़ाइन कर सकें ताकि वो उस पर्टिकुलर किसी भी डिजीज से जो में है वो उससे रिकवर हो सके. Not all drugs work on all patients. Some good drugs cause death in some patients. As you know that there are many patients जिनके लिए जो है वो सारी drugs जो है वो suitable नहीं होती है, and some drugs can cause death. So to avoid such cases, हमें क्या करना चाहिए कि हम gene analysis कर ले before the treatment. हम treatment से पहले ही हम उसका gene analysis कर सके, ताकि कोई ऐसी drug उसको ना दे जिससे वो allergic हो सके, या उसके लिए वो उस खुदा ना खास्ता उसकी death ही हो जाए. So we have to do gene analysis before the treatment, and then to avoid such cases. इसी तरह से कुछ ऐसी ड्रग्स आती हैं, यू मस्ट नो दैट कि सारी ड्रग्स सब पेशेंट्स के लिए सूटेबल नहीं होती है. इसी तरह से अगर हम ये देखते हैं कि कुछ ऐसी ड्रग्स होती हैं अगर नॉर्मल पेशेंट्स के लिए तो डॉक्टर्स कह सकते हैं, बट कुछ पेशेंट्स के लिए वो सर्टेन केसेस में वही ड्रग उसके लिए सूटेबल होती है, वो इसलिए कि उसके जीन्स जो है वो पर्टिकुलर ड्रग के लिए वो सूट करती है. सो वी कैन से दैट कि हम क्या करें, कस्टमाइज ट्रीटमेंट. इसके लिए हमारे पास एक और टाइप आती है जीन थेरेपी. जीन थेरेपी में हम क्या करते हैं कि हम ऐसी जीन सब जीन्स जो है हम जो मिसिंग है, डिफेक्टिव है, हम उनको क्या करें, रिप्लेस कर सकें. सम एग्जाम्पल इंसुलिन है, फैक्टर 8 है, और हेमोफीलिया है. इंसुलिन वगैरह के ग्लूकोज और शुगर अब्जॉर्प्शन का काम करती है. अगर कोई भी एक उसका पर्टिकुलर पॉइंट कर लें या उसका बेस पे कर लेते हैं या मिसिंग है तो इट विल नॉट वर्क प्रॉपरली. इसी तरह से फैक्टर 8 है विच हेल्प टू डू ब्लड क्लॉटिंग वगैरह की कोई इंजरी होती है, ब्लड क्लॉटिंग के थ्रू वो स्किन रिकवर हो गया, अगर वो प्रोसेस ना हुआ तो वो इस केस में होगा कि वो उसका पर्टिकुलर सीक्वेंस उस जीन का वो मिसिंग है, डिफेक्टिव है, या उसको हम क्या कर सके, चेंज कर सके. इसके बाद आता है बायोवेपन्स. बायोवेपन्स बेसिकली इट्स अ हार्मफुल बायोलॉजिकल एजेंट यूज्ड एज वेपन ऑफ वॉर. ऐसे बायोलॉजिकल एजेंट्स को यूज़ करके हम वॉर का इंतजाम कर सकते हैं, किया जाता है. इफ सपोज दैट इफ यू थिंक अबाउट दिस क्राइटेरियाज, बिकॉज बायो वेपन्स के थ्रू जो बेसिकली बायो वेपन्स की वॉर इज अ मास डिस्ट्रक्शन, लाइक मिसिबल डिस्ट्रक्शन हो सकती है. अभी जो करंट सिचुएशन है फ्रॉम दिस क्राइटेरियाज, यू कैन सी दैट इफ वी सपोज कि ये किसी की साजिश है या किसी की कंस्पिरेसी में अगर हम उसको लेकर आते हैं तो वी कैन से दैट वी कैन नॉट एग्जैक्टली से दैट कि इट इज इट कैन बी अ बायो वेपन, बिकॉज यू नो दैट कि थ्रू आउट द वर्ल्ड सारे कंट्रीज में मोस्टली जो भी थ्रू आउट द वर्ल्ड क्या हुआ कि डिस्ट्रक्शन हुई है काफ़ी मैसिवली, जो वर्ल्ड है वो उनकी डेथ हुई है. सो इसमें क्या होता है कि हम जर्म्स को यूज कर लेते हैं, बायोलॉजिकल जर्म्स जो आपके वायरस या बैक्टीरिया के डिफरेंट बायोलॉजिकल हार्मफुल एजेंट्स होते हैं, ठीक है. अब वो क्या कर रहे हैं कि वो कंटेजियस हो रहे हैं, स्प्रेड हो रहे हैं, बहुत ही फास्ट
स्प्रेड हो रहा है, ठीक है, तो इससे क्या हो रहा है, डिस्ट्रक्शन हो रही है. एंड देयर आर मेनी एग्जांपल्स, यू कैन आल्सो गो थ्रू द हिस्ट्री ऑफ बायोवेपन्स. इसके बाद हम बात करेंगे डायग्नोसिस ऑफ डिजीज की, कि ऐसे डिजीजेस जो होते हैं जिनका सर्वाइवल भी बहुत ही मुश्किल है, तो क्यों ना आप ऐसी डिजीजेस को अर्ली एज पर डायग्नोज कर सके. दोनों एग्जांपल्स ऑफ कैंसर के हम कह सकते हैं कि कैंसर बेसिकली ऐसा नहीं है, उसकी साइज ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आपको किसी को अगर कैंसर डायग्नोज हुआ है एंड देन यू कैन से दैट कि कुछ ऐसे में वीक्स विद इन वीक्स को चेंज हो रहा है, कोई मंथ चेंज हो रहा है, नो. बाकी ये आपकी बॉडी में हो सकता है, बाकी डेफिनेटली ऐसा होता है कि सालों साल उसको उस उन सेल्स को ग्रो करने में टाइम लगता है और वो आपके पर्टिकुलर एज में आकर वो अपने सिम्टम्स जो है वो उसके नजर आते हैं. एंड देन एंड देन डॉक्टर्स कैन डायग्नोस सच कैंसर डिजीज और अदर फेटल डिजीज. तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि हम आइडेंटिफिकेशन ऑफ जीन्स विच कॉज द डिजीज, वो उस डिजीज के हम जीन एनालिसिस हमें उन जीन्स का हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं. एंड देन विच विल हेल्प टू डिटेक्ट द डिजीज एट अर्ली स्टेज. फॉर एग्जाम्पल देयर इज एन एग्जाम्पल ऑफ हंटिंगटन डिजीज. इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, इट्स एन अनकंट्रोलेबल डांस लाइक मूवमेंट, मेंटल डिस्टर्बेंस, पर्सनैलिटी चेंजेस एंड इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट. सो दीज आर ऑल सिम्टम्स ऑफ हंटिंगटन डिजीज. और इसकी डेथ दैट पर्सन कैन बी इट्स लाइक इसकी डेथ जो है वो 10-15 ईयर्स पे हो सकती है. सो वी हैव टू फाइंड सच responsible genes that cause such diseases. We have to identify those responsible genes so that we can do what we can do, customize it, or we can do some early treatment plan for that patient that in the future this disease उसको रिकवर किया जा सके, उसका सर्वाइवल रेट इंक्रीज किया जा सके. सो वंस एनालाइज द कपल कैन बी कैंसल्ड. अगर हम एक दफा लाइक उसको एनालाइज कर सकते हैं ऐसे डिजीजेस को, तो हम बहुत सारे और लोगों को भी बचा सकते हैं. ओके इसके बाद है ड्रग डिज़ाइन. तो जैसे हम ड्रग डिज़ाइन की बात करते हैं, तो इससे पहले हमें डायग्नोसिस ऑफ डिजीज की बात करते हैं. जब हम डिजीज को डायग्नोज कर लेते हैं पता चल जाता है, तो देन वी कैन आल्सो डू सम आफ्टर एनालिसिस ऑफ डिजीज एनालिसिस ऑफ जीन एनालिसिस, देन उसके बाद हम उसकी ड्रग की डिजाइनिंग भी कर सकते हैं. वन ऑफ द गोल्स ऑफ बायोइनफॉर्मेटिक्स इज टू रिड्यूस द टाइम एंड कॉस्ट इन्वॉल्व विद इट. कुछ ऐसी ड्रग्स होती हैं जस्ट लाइक if we are going through this coronavirus situation and we need a vaccine vaccine ki bahut zyada zarurat hai, so it is taking time. If without bioinformatics, if we do under this bioinformatics processes, then we can reduce the time and cost involved. Because हम सब चीज़ें क्या कर रहे होते हैं, अच्छा इंफॉर्मेशन का यूज करते हैं, हम जो वैक्सीन है उसको डेवलप कर सकते हैं, एंड दैट इज टाइम एंड कॉस्ट इफेक्टिव. सो this process we can do, we can discover new technology, we can discover new techniques of the drugs. So computational methods can improve, अच्छा after discovering हम computational methods को improve भी कर सकते हैं, और फिर हम उसकी testing भी कर सकते हैं. After testing we can we can develop further design drug. Okay, what we can do in discovery, target identification, identify the molecules on which the germs rely for its survival. अच्छा अभी still I can give you an example from this coronavirus. Coronavirus is basically is a viral disease. इसमें हम
जो वायरस है उसकी के जर्म्स को यूज़ करते हुए हम क्या कर सकते हैं, एंटीबॉडीज क्रिएट कर सकते हैं उस जर्म्स को, हम को यूज़ करते हुए वैक्सीन डेवलप कर सकते हैं. एंड दैट वैक्सीन व्हाट वी इट कैन डू इट विल जनरेट द एंटीबॉडीज थ्रू द बॉडी थ्रू द ह्यूमन बॉडी. सो आइडेंटिफाई द मॉलिक्यूल्स ऑफ विच जर्म्स रिलाइज फॉर इट्स सर्वाइवल. हम ऐसे जर्म्स को आइडेंटिफाई कर लें उस वायरस में से जो जो हमें सर्वाइव जो उस डिजीज से सर्वाइव कर सकती है. तो देन वी डेवलप अनदर मॉलिक्यूल दैट इज ड्रग विच विल बाइंड टू द टारगेट. फिर हम ऐसे मॉलिक्यूल्स को डेवलप कर लेते हैं जो उस पर्टिकुलर टारगेट को किससे बाइंड हो सके. और वो जब बाइंड होंगे तो तब क्या होगा, बेसिकली हमें एंटीबॉडीज को टारगेट करना है. सो द जर्म विल नॉट बी एबल टू इंटरैक्ट विद द टारगेट. बेसिकली वी आर यूजिंग जर्म. जर्म आर बेसिकली हैज टू प्रोड्यूस अ डिजीज. बट हम ऐसे मॉलिक्यूल्स लेंगे जो टारगेट के साथ जो हमारे इंटरनल बॉडी सेल्स है उनके साथ ज्वाइन कर सके, बाइंड कर सके, बट वो डिजीज कॉज नहीं करे, बट हमारे जस्ट एंटीबॉडीज को कर सके ताकि वो एंटीबॉडीज उस ड्रग के अगेंस्ट फाइट कर सके. सो प्रोटीन्स आर द मोस्ट कॉमन टारगेट्स. तो जो प्रोटीन्स हैं वो बेसिकली आर द मोस्ट कॉमन टारगेट्स दैट वी कैन डिस्कवर. सो this is so now we will talk about different fields of bioinformatics. We have already discussed the application of bioinformatics. Now we will see there are various fields of bioinformatics in which it is microbial genome application, molecular medicines, personalized medicine, preventive medicine, gene therapy, drug development, antibiotic resistance, evolutionary studies, waste cleanup, geographic cleanup है उसको हम कर सकते हैं जो हम waste करते हैं. एंड देन there is biotechnology, climate change studies, alternative energy sources, crop improvement. हम अपने fruits, vegetables और जितने भी crops हैं उनकी improvement कर सकते हैं, forensic analysis कर सकते हैं, rare very severe cases of criminal cases हम उनको help कर सकते हैं. bioweapon creation हो सकती है, insect resistance को हम कर सकते हैं. इसके अलावा इम्प्रूव न्यूट्रिशनल क्वालिटी कर सकते हैं, जितनी भी हमारी न्यूट्रिशन है उसका हम इम्प्रूव कर सकते हैं. और हम अपनी फ्रूट्स को जो वेस्ट हो रहे हैं उनको सेव भी कर सकते हैं. हम ड्राइव फॉर्म में उनको सेव कर सकते हैं फॉर द फ्यूचर यूटिलाइजेशन. एंड देन डेवलपमेंट ऑफ ड्रॉप रेजिस्टेंट वेराइटीज है, मटर्नल वेटनरी साइंसेज है, एनिमल्स और जितने भी डिफरेंट एरियाज हैं. इवन जो हम प्लांट्स और फ्रूट्स की बात करें तो ये सब जो है हमारे बायोइनफॉर्मेटिक्स की फील्ड्स में हम इनको हेल्प कर सकते हैं. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस टॉपिक. एंड नेक्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट द डिफरेंट टेक्निक्स ऑफ बायोइनफॉर्मेटिक्स. एंड वी विल आल्सो through the prediction and pattern recognition के हम किस तरीके से sequence के patterns बना सकते हैं, उनको use करते हुए हम कोई किसी particular application के लिए prediction कर सकते हैं. sequence alignment is basically the very common and significant implications of this sequence alignment in bioinformatics. Then we will also discuss the various databases which from where we can use the biological information. So thank you so much.